अगर कोई बच्चा बोलता नहीं है समय से या हमें ऑटिज़म जैसा लगता है, तो सबसे पहले हम उसका हियरिंग टेस्ट क्यों कराते हैं? इसके पीछे सबसे इम्पोर्टेंट कॉज़ ये है कि हियरिंग इम्पेयरमेंट जो है वो ना बोलने की सबसे इम्पोर्टेंट वजह है। तो और इसका कारण अलग अलग रहता है, मैनेजमेंट भी अलग अलग रहता है। अगर जो बच्चा नहीं बोलता है और उसकी हियरिंग में प्रॉब्लम है तो उसका मैनेजमेंट एकदम अलग चला जाता है। हियरिंग एड हम ले सकते हैं, कोक्लियर इम्प्लांट कर सकते हैं और उसकी थेरेपीज़ का स्टाइल अलग होता है। ऑन द अदर हैंड, अगर हियरिंग टेस्ट नॉर्मल आता है और हमें लगता है कि बच्चा ऑटिस्टिक स्पेक्ट्रम पे है तो उसका इलाज बिल्कुल अलग हो जाता है। तो आप ये कभी भी नहीं चाहेंगे कि हियरिंग टेस्ट के बगैर हम ऑटिज़म की लाइन पे चल पड़ें और बाद में जाके हमें पता लगे कि तो हियरिंग इम्पेयरमेंट थी एंड वी कुड हैव डन समथिंग डिफरेंटली। थैंक यू।